हेलो गाइज, आज मैं आपको बताने जा रही हूँ कि अगर आप अपने बच्चों की खांसी से बहुत ज़्यादा परेशान हो चुके हैं तो ये रेमेडी एक बार ज़रूर आजमा के देखना। ये 4 या 5 दिन करनी है रेगुलर। एक गुआवा को हमें बहुत अच्छे से पका लेना है, यानी कि गैस पर जला लेना है। उसके बाद उसका जो जितना भी ब्लैक पार्ट है वो हटा लेने के बाद अगर आप छोटे बच्चे को दे रहे हैं तो इसकी सीड्स हटा लीजिए, और अगर आप बड़ों को दे रहे हैं तो सीड्स इसकी खा सकते हैं। इसके ऊपर आप काली मिर्च या फिर चाट मसाला डालकर 4 या 5 दिन खाइए। फर्क आप अपने आप देखिएगा, बिल्कुल खत्म हो जाएगी आपकी खांसी।